जय श्री राम सारे भाइयों को। आज रात हमें देवकुंड के लिए निकलना था, तो मैंने अपना बॉक्स उठाया, फिर उसके बाद बॉक्स उठा के नीचे आ गया। उसके बाद मैंने अपनी गाड़ी अच्छे से धुला, पानी मारा। फिर पानी मारने के बाद मैंने अच्छे से कपड़ा उठाया, कपड़ा उठा के मैंने अच्छे से टायर धुला, टायर के साथ में साफ़ किया। हो गया अपना गाड़ी धुल के यहाँ पे तैयार। उसके बाद मैंने चैन में ऑयल डाला। ऑयल डालने के बाद गाड़ी धुलने के बाद मैंने अपने दोस्त को कॉल किया। फिर हम दोनों निकल गए देवकुंड के लिए। देख रहे हो आप लोग, हम लोग कितने स्पीड से जा रहे हैं। फटाफट हमको पहुंचना है, सुबह तक पहुंच जाने का हमको देवकुंड। दो भाई दोनों तो भाई हम दोनों देखो, दोनों भाई जा रहे हैं मस्ती करते हुए देवकुंड। हम पहुंच गए। अपनी गाड़ी पार्किंग पे लगाने के बाद हमने चालू कर दिया चलना शुरू। यहाँ से 7 किलोमीटर चढ़ के हमें जाना है। 7 किलोमीटर बाद देवकुंड है। ये हम सब लोग जा रहे हैं। अभी तक हम लोग सिर्फ 2 किलोमीटर तक चले हैं। अभी यहाँ से 5 किलोमीटर और देवकुंड है। उसी बीच आया एक नदी। वो नदी मैंने कैसे कैसे क्रॉस किया आराम से, आप लोग देख ही सकते हो। गिरते गिरते बचा मैं। फिर हमें दिखा एक पहाड़, यही पहाड़ पे हमें जाना है। वहीं उसके पीछे ही देवकुंड है। अभी हम सब लोग पहाड़ों के बीच में हैं। आप लोग देखो, पूरे फॉगी हैं पूरे चारों साइड से। फिर थोड़ा आगे जाने के बाद हमें दिख गया एक अच्छा सा व्यू पॉइंट। देखो यहाँ से आप कैसे पानी गिर रहा है, एकदम क्लीन वाटर है, देख ही सकते हो आप। फिर उसके बाद इसे प्यास लग गई थी, तो इसको हमने पानी पिलाया। बोला भाई फटाफट पानी पी ले। तो मुझे आ रही थी नींद, मैंने रात भर गाड़ी चलाया, सो नहीं पाया, तो मैंने धोया फटाफट अपना मुँह अच्छे से पूरा। तो उसके बाद मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा। फिर उसके बाद मैंने बोला चलो भाई चलो। फिर हमें मिला अपना टूर गाइड, यही हमें लेके जाएगा देवकुंड। फिर हमने फटाफट चला कदम। फिर आगे जाते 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 फिर आ गया एक ब्रिज। वो ब्रिज को हमने क्रॉस किया। फिर क्रॉस करने के बाद हम पहुँच गए यहाँ से टोटल अभी 3 किलोमीटर है देवकुंड। हमें 3 किलोमीटर यहाँ से चलना है। फिर हमने थोड़ा आराम किया। फिर आराम करने के बाद हमने फिर स्टार्ट किया चल। कुछ देर बाद हम आ गए यहाँ पे। आप देख ही सकते हो सामने जो पहाड़ है, वहीं पे हमें जाना है। पूरा फॉग है यहाँ पे, देख ही सकते हो। पानी के बीच में पेड़ है, पूरा दलदल है यहाँ पे। आप पूरा फिर हो गया था बहुत लेट, तो हमने फटाफट बोला चलो भाई चलो, फटाफट चलो। फटाफट कदम हमने बढ़ाया। हम आ गए देवकुंड। आप लोग देख ही सकते हो कितना साफ पानी है। फिर हमने थोड़ी देर यहाँ पे नहाया, रिलैक्स किया। रिलैक्स करने के बाद मस्ती किया। मस्ती करने के बाद हमने फिर रेडी हो गए। रेडी होने के बाद गाड़ी निकाला, चले आए अपने घर।